Greetings to all of you. I hope you all are fit and fine at your homes and you are safe from the COVID-19. So after enjoying the holidays, it's time to study again. Today we will be starting our new chapter of Plus One Biology, that is third chapter. So we will start plant kingdom. In the last lectures we have discussed with the three different kingdoms, kingdom Monera, kingdom Protista and kingdom Fungi in the last chapters. So today we will start our new chapter, plant kingdom. So what is the objective to study the plant kingdom? After studying this chapter, you will be able to differentiate different plant in the different categories and you will able to identify those plants if you will study or observe them carefully in your practical life. You can differentiate them, that this plant is from the that division and this is from the that division. And if someone will ask you for the characteristic for specific division of the plant kingdom, you will able to define those defining characteristics of that specific division. So let's start the general features of plant kingdom. So general feature of the plant kingdom, you all of you are aware that plants are photosynthetic organism. Photosynthetic organism means they are having chlorophyll for the production of the food. They make their food by their own with the help of chloroplast, and in chloroplast there is chlorophyll, which is a green pigment and having ability to trap the sunlight. Secondly, plant cells have cell wall. They are surrounded by the cell wall, which is the main reason for the survival of plant, that help the plant to withstand with each and every adverse condition. Next feature is that plant kingdom, yeah, organism of the plant kingdom have multicellular sex organ, and those sex organ are generally covered. इनके अंदर जो sex organ हैं वो multicellular होंगे और वो covered होंगे. So now let's see the outline of the kingdom plenty. So kingdom plenty can be divided in two different categories on the basis of their presence. So first is the aquatic plant, which are present in the aquatic medium or which are present in the water, and the second are terrestrial plant. So aquatic plant, in aquatic plant there is one division. The first division of plant kingdom, that is known as algae. Algae क्या है, जो green color की आपने deposition देखी होगी, कहीं पे moisture होता है या water होता है, जिसको हम common language में काई बोल देते हैं. So algae is present in the aquatic medium. ये aquatic medium में हमेशा present होगी और यही आपकी plant kingdom की first division है. Second are terrestrial plants. Terrestrial plant can be divided into two different classes. First is vascular bundle is absent. Vascular bundle is present. Vascular bundle are xylem and phloem. तो किसी के अंदर conducting tissue present है तो वो अलग category में आएंगे, और अगर present नहीं है तो वो अलग में आएंगे. तो first division is algae. Second is bryophyta, which do not have vascular bundle. तो second division bryophyta में कोई vascular bundle नहीं होता है. वस्कुलर बंडल के बेसिस पे आप दो कैटेगरीज फर्दर बनाओगे. वन इज द विच विल फॉर्म द स्पोर, जो स्पोर बनाएगी, और दूसरी क्या होती है, जो सीड बनाएगी. तो इन दोनों में डिफरेंस मैंने आपको बता रखा है कि सीड के अंदर क्या होगा, एम्ब्रियो प्रेजेंट होगा, और स्पोर क्या होगा, इट विल फॉर्म इन द एडवर्स कंडीशन. तो स्पोर फॉर्मेशन वाली जो थर्ड क्लास है, डिवीजन है, दैट इज टेरिडोफाइटा. आपको ध्यान रखना है यहाँ पे जो पी है वो साइलेंट है, तो इस डिवीजन को हम बोलेंगे टेरिडोफाइटा. सीड जो है, सीड बियर करने वाले प्लांट को हम बोलते हैं स्पर्मेटोफाइटा. फाइटा वर्ड इज फॉर द प्लांट. सो सीड
could be naked as well as covered. So it is, if it is naked, it will come under the category gymnosperm. Gymno means naked और sperm means seed. तो naked seed present है तो वो क्या हो जाएगा आपका, एक इस category में आ जाएगा gymnosperm में division के अंदर. और अगर covered है so we will consider that angiosperm. So plant kingdom is further divided into 5 division. Division algae, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm and angiosperm. We will discuss these one by one in detail in coming lectures. Plants can also divided into 2 different categories on the basis of formation or non-formation of the seed. If no seed is forming, then it will be known as cryptogamous. फर्स्ट क्लास क्या हो गई है प्लांट किंगडम को अगर इस वे में हम डिवाइड करते हैं, क्रिप्टोगैमस. एंड सेकंड इज फिनेरोगैमस. सो नो सीड फॉर्मेशन इन 3 डिवीजन के अंदर. थैलोफाइटा जिसको हम एल्गी बोलते हैं, एल्गी आती है जिसके अंदर. सेकंड इज ब्रायोफाइटा, इसके एग्जांपल है मोसिस एंड लीवरवोर्ड. एंड थर्ड इज टेरिडोफाइटा जिसके अंदर फर्न्स आते हैं. तो ये फर्न जितने भी ये सॉरी डिवीजन्स हैं 3 डिवीजन, इनके अंदर कोई सीड नहीं बनता इसलिए इनको क्रिप्टोगैमस बोला जाता है. और फिनेरोगैमस क्या होते हैं, जिनके अंदर सीड का फॉर्मेशन होगा. अगर ये सीड नेक्ड हैं तो जिम्नोस्पर्म, इसके बाद अगर कवर्ड हैं तो एंजियोस्पर्म. अब जो ये कवर्ड सीड है इनको फर्दर डिवाइड किया गया है कि इनके अंदर कोटिलीडन कितने हैं. जैसे आपने जो मेज होता है, चना होता है, उसका कवर उतारोगे तो आपको 2 कोट मिल जाएंगे. लेकिन और वीट और राइस में ऐसा कुछ नहीं होता. तो वीट एंड राइस कवर्ड सीड के साथ होते हैं, एंजियोस्पर्म में आएंगे, बट दोज आर मोनोकोट. और जो आपका मेज है, चना है, उसको हम डाइकोट बोलेंगे. सो एंजियोस्पर्म इज फर्दर डिवाइडेड इंटू 2 डिफरेंट क्लासेस, मोनोकोटिलीडन या मोनोकोट, डाइकोटिलीडन या डाइकोट. सो लेट्स डिस्कस द फर्स्ट डिवीजन ऑफ द प्लांट किंगडम, दैट इज क्लोरोफाइटा. इसके डिफरेंट नाम है, क्लोरोफाइटा बोलो, थैलोफाइटा बोलो या एल्गी बोलो, सेम थिंग. क्लोरोफाइटा क्यों, क्योंकि इनके अंदर अबंडेंट अमाउंट में क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है. पूरा इनका ग्रीन कलर होता है, कहीं से वुडी नहीं होते. दैट इज व्हाई दिस इज आल्सो नोन एज क्लोरोफाइटा. दिस इज ग्रीन एल्गी. एग्जाम्पल और फेमस एग्जाम्पल ऑफ द ग्रीन एल्गी इज क्लेमेडोमोनास. सो हियर वी विल स्टडी द क्लेमेडोमोनास इन डिटेल. क्लेडोमोनास आर यूनिसेलुलर एंड मोटाइल. दीज आर यूनिसेलुलर, सिंगल सेल से बने होते हैं. एंड दीज आर मोटाइल, मीन्स एबल टू मूव फ्रॉम वन प्लेस टू द अनदर. एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं. हेयर इज स्ट्रक्चर ऑफ क्लेमेडोमोनास. क्लेमेडोमोनास में सबसे बाहर क्या है, जो ब्लू कलर से दिखाई हुई है, यहाँ पे एक सेल वॉल होगी. सेल वॉल के अंदर साइटोप्लाज्म होगा. जो यहाँ पे साइटोप्लाज्म है सेंटर के अंदर, दिस इज नोन एज सेंट्रल साइटोप्लाज्म. और जो पेरीफ्री पे प्रेजेंट है, दैट इज नोन एज पेरीफ्रल साइटोप्लाज्म. क्लेमेडोमोनास के अंदर कप शेप के अंदर क्लोरोप्लास्ट होता है बड़े साइज में. सो दिस इज द क्लोरोप्लास्ट इन द क्लेमेडोमोनास, कप की शेप में होता है. तो इसका जो डिप्रेशन है कप का, इसके सेंटर में यहाँ पे क्या होता है, इस क्लेमेडोमोनास की जो सेल है, इसका न्यूक्लियस यहाँ पे प्रेजेंट रहता है. अब इसके टॉप साइड पे बेसल ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होंगे और इन बेसल ग्रेन्यूल से फ्लैजिला अराइज होते हैं. यहाँ से क्या होंगे, फ्लैजिला अराइज होंगे. बेसल ग्रेन्यूल से क्या होंगे, 2 फ्लैजिला विच आर इन इक्वल साइज. इक्वल साइज के होंगे, सेम स्ट्रक्चर होगी, सेम शेप होगी, वो इन बेसल ग्रेन्यूल से अराइज हो जाएंगे. इसी को हम फ्लैजिला बोलते हैं, विच विल हेल्प इन द मूवमेंट ऑफ दिस स्पेसिफिक क्लेमेडोमोनास. सो इन द सेंटर ऑफ फ्लोरोप्लास्ट देर इज अ स्ट्रक्चर. यहाँ पे स्ट्रक्चर होगी, सेंटर में राउंड ग्रीन कलर का डॉट है. इसको यहाँ पे क्या होगा, देर विल बी स्टोरेज ऑफ द प्रोटीन. और इसके साइड में जो रेड कलर से ग्रेन्यूल्स बनाए हुए हैं, दे विल स्टोर द स्टार्च. तो प्रोटीन और स्टार्च दोनों यहाँ पे स्टोर होंगे.
और क्लेमेडोमोनास के अंदर सिंगल ये बॉडी प्रेजेंट होगी और इस बॉडी का नाम है पायरेनोइड। इट विल स्टोर द प्रोटीन इन द क्लेमेडोमोनास। अब ऑरेंज कलर से एक आउटलाइन बना दिए इस क्लोरोप्लास्ट के साथ और बेसल बॉडी, मतलब ऑलमोस्ट कंप्लीट क्लेमेंडोमोनास को ये कवर कर लेता है। एंड दिस इज नोन एज न्यूरोमोटर अपरेटस। न्यूरोमोटर अपरेटस मतलब इसको जो न्यूरॉन वाला काम है, ब्रेन वाला जो हमारा काम है सेंस करने का एनवायरनमेंट को, या मोटर क्या होता है जो मस्कुलर सिस्टम है चलने फिरने में मूव करने में हेल्प करता है, तो ये न्यूरो मोटर अपरेटस होता है जो इस स्पेसिफिक क्लेमेडोमोनास की मूवमेंट में हेल्प करेगा और इसको एनवायरनमेंट को सेंस करने में इसकी हेल्प करेगा। रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन कैन बी ए सेक्शुअल टाइप एज वेल एज सेक्शुअल टाइप। सो इन द ए सेक्शुअल टाइप रिप्रोडक्शन क्लेमेडोमोनास विल फॉर्म द जूस्पोर। जूस्पोर यहाँ पे बनेंगे फेवरेबल कंडीशन में। जूस्पोर हमेशा फेवरेबल कंडीशन में ही बनते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, फेवरेबल कंडीशन में जूस्पोर बन जाते हैं और जो जर्नल स्पोर होते हैं वो आपके अनफेवरेबल कंडीशन में बनते हैं। सेक्शुअल रिप्रोडक्शन के अंदर गैमेट फॉर्मेशन होता है। गैमेट जो है वो दो तरह के हैं, जिम्नोगैमेट। जिम्नोवर्ड इज अगेन यू नो दैट नेक्ड। सो नेक्ड विदाउट सेल वॉल, जिन गैमेट के बाहर सेल वॉल नहीं है उनको जिम्नोगैमेट्स बोलेंगे। और यहाँ पे क्या है, क्लिप्टोगैमेट्स विच आर कवर्ड हैव सेल वॉल। लाइफ साइकिल ऑफ द क्लेमेडोमोनास इज हैप्लोन्टिक। हैप्लोन्टिक मीन्स सिंगल क्रोमोजोम, सेट ऑफ सिंगल क्रोमोजोम। तो मोस्ट ऑफ द जो लाइफ साइकिल की डिफरेंट स्टेजेस रहेंगी क्लेमेडोमोनास की वो हैप्लोइडिक कंटेंट पोजेस करती हैं। इसीलिए जो एक बार जूस पोर यहाँ पे बनेंगे दे आर प्रेजेंट इन टू एन कंडीशन। कोई भी इंडिविजुअल है वो एक बार क्या होगा, लाइफ में कभी ना कभी एक बार हैप्लोइड होगा एक बार डिप्लोइड होगा। तो मोस्ट ऑफ द टाइम क्लेमेडोमोनास हैप्लोइड रहता है और कई बार क्या करता है कुछ कुछ पॉइंट्स पे वो डिप्लोइड बनता है जैसे जूस पोर फॉर्मेशन पे। तो ऐसा लाइफ साइकिल जिसमें मेजोरिटी टाइम हैप्लोइडिक होता है उसको हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल बोलते हैं। सो दिस इज अबाउट द क्लेमेडोमोनास एंड जर्नल इंट्रोडक्शन ऑफ द प्लांट किंगडम।